पाणीपाग खबर को लेकिन आसला बड़ खबर। उत्तर पश्चिम और संलग्न पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होबार संभावना रही। यार प्रभाव में अगस्ट 12 ରୁ 14 मध्य ओडिशार विभिन्न जिले में वज्रपात सह प्रबल अति प्रबल वर्षा होपे। दक्षिण ओडिशार 6टी जिला को ऑरेंज और अन्य जिलागुड़िक येलो वार्निंग जारी होती। 12 और 14 तारीख मध्य कंधमाल, रायगड़ा, कोरापुट, गजपति, नवरंगपुर और मालकानगिरी जिले गोटे दुईटी स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबा। यही समय मध्य गंजाम, कलाहांडी, कंधमाल, बलांगीर, नुआपड़ा जिलार केतेक स्थान में 30 ରୁ 40 किमी बेगर पवन सह वज्रपात और प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। उपकूल ओडिशा और संलग्न जिलागुड़िक हालुका वर्षा लगी रहिबो। संभावनीय लघुचाप को नजर रखी 13 और 14 तारीख में दक्षिण ओडिशा उपकूल और पार्श्ववर्ती अंचल मत्स्यजीवी को समुद्र मध्य को न जावाक परामर्श दिखाई। पाणीपाग विशेषज्ञ प्रोफेसर सुरेंद्रनाथ कहते 13 लघुचाप हेले राज्य में नियंटिया वर्षा लगी रहिबो। 9टी जिले में समुदाय मौसुमी वर्षा नियंटिया स्थिति रही। 12 तारीख पर्यंत राज्य में कांबा वर्षा लगी रहिबो। 13 ରୁ 20 तारीख मध्य संबलपुर, बरगड़, झारसुगुड़ा, देवगढ़, सुंदरगढ़, मयूरभंज और केउंझर जिले में कम वर्षा होब। अन्य जिला गुड़िक हाराहारी 100 ରୁ 120 मिमी वर्षा होबार संभावना रही। आज 27 जिला को येलो अलर्ट जारी होती। आसंता काली कंधमाल, रायगड़ा, गजपति और कोरापुट जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा हो पारे। आज 27 जिला को येलो अलर्ट जारी होती। आसंता काली कंधमाल, रायगड़ा, गजपति और कोरापुट जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। प्रबल अति प्रबल वर्षा पाई 4 जिला को ऑरेंज और 9 जिला को येलो अलर्ट जारी करा जायछि। आशा करा जाउछि आपण मानक भिडियोटी भल लागिथियो। भिडियोटी भल लागिथिनो गोटे लाइक कर दियंतु और चैनल को सब्सक्राइब कर दियंतु।